Okay, moving on to our next topic, which is these two topics which are related to each other. The first one is the conservative forces and potential energy, and the second one is the conservation of energy principle. So today we are going to start with this topic, which is conservative forces and potential energy. Inshallah, kal ke 2 ghante wali class mein hum conservation of energy wale topic ko jo hai wo cover kar rahe honge. Okay, starting with conservative forces and potential energy. First of all, what is a conservative force? उसकी definition देखते हैं, उसके बाद थोड़ा सा उसकी understanding को हम develop कर रहे होंगे. A conservative force is the force acting on a particle that depends only on the net change in particle's position and is independent of the particle's velocity and acceleration. Moreover, you can identify a conservative force to be a force जिसका work done जो है that does not depends upon the path. Rather, this work done is basically independent of the path followed by the particle, and it only depends upon the initial and final position. For example, the weight of the particle and elastic springs are two examples of conservative force. थोड़ा सा इस चीज को समझने के लिए, I hope कि ये blank slide हर एक को नजर आ रही है. Yes, sir. Okay. In order to understand what is a conservative force, let us consider a particle, which is say this particle shown to you here, and this particle is being moved from position 1 to say position 2, which is shown to you here, using a path which is being the path shown to you as a blue path. So at position 1, the weight of this particle would be acting downward. Similarly, position 2 ke upar, the weight of this particle would be acting downward. So if I ask you people that what is going to be the work done due to weight once it is being moved from position 1 to position 2, kya aap jawab de sakte hain? Yes, sir. Kya hoga? Sir, weight multiplied by vertical distance. Weight multiplied by vertical displacement. Okay. Okay, now let us change the path. Main kehta hoon, ye particle bajaye blue path follow karne ke, इस ग्रीन पाथ को फॉलो करते हुए इस पोजीशन 2 तक पहुंचे है, ठीक है? इन दैट केस व्हाट शुड बी द वर्क डन? सेम डब्ल्यू डेल्टा वाई. सिमिलरली इफ यू हैव मूव दिस पार्टिकल यूजिंग द थर्ड पाथ व्हिच इज शोन टू यू हियर पर्पल, अगेन द वर्क डन इज गोइंग टू बी डब्ल्यू टाइम्स डेल्टा वाई. सो बेसिकली हो क्या रहा है कि आपका जो वर्क डन है वेट की वजह से इट डज नॉट डिपेंड अपॉन द पाथ. Rather, it is only dependent upon the initial and final positions and how much this weight is being vertically displaced between those two positions. So, weight is an example of a conservative force. जिसमें हमने define क्या किया था कि conservative force का work जो है वो path के ऊपर depend नहीं करता. Rather, it only depends upon the initial and final position. इस point को clear है सारों को? ये वेट की वजह से वर्क डन इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ. यस सर. ओके, नाउ लेट अस चेंज समथिंग हियर. मैं करता क्या हूं कि मैं कहता हूं कि ये पार्टिकल जो है ये मैंने कनेक्ट कर दिया है एक स्प्रिंग के साथ एज वेल, ठीक है? और अब मैं इस पार्टिकल को पोजीशन 1 से 2 के दरमियान मूव कराता हूं, जिसकी वजह से स्प्रिंग जो है वो इन दो पोजीशंस के दरमियान कुछ इस तरह का मूव हो जाएगा. सो द वर्क डन ड्यू टू स्प्रिंग फोर्स is going to be equal to, as per our previous discussion, minus half k s2 square minus half k s1 square. ऐसा ही है? जी सर. अगर मैं ब्लू पाथ फॉलो करता हूं तो s1 और s2 की जो वैल्यूज हैं, क्या पाथ चेंज करने से s1 और s2 की वैल्यूज में कोई चेंज आ रहा है? यस सर, वो तो एक्सटेंशन कम हो ज्यादा हो रही है. देखें, आपकी एक्सटेंशन स्प्रिंग की ये डिपेंड कर रही है, S1 is L1 minus L0 और S2 is L2 minus L0, ऐसे ही है? Yes, sir. तो अगर मैंने ब्लू वाला पाथ फॉलो किया है तो क्या L1 minus L0 और L2 minus L0 इस ग्रीन पाथ या पर्पल पाथ से डिफरेंट होगी या सेम होगी? लग तो ऐसे रहा है, डिफरेंट ही होगी. देखें, आपके ये जो स्प्रिंग का वर्क है ना, ये किन चीजों पे डिपेंड कर रहा है कि पोजीशन 1 पे ये स्प्रिंग कितना अपनी अनस्ट्रेच पोजीशन से डिस्प्लेस हुआ हुआ है, पोजीशन 2 पे स्प्रिंग अपनी अनस्ट्रेच पोजीशन से कितना डिस्प्लेस हुआ हुआ है. ये पाथ फंक्शन पे तो डिपेंड नहीं कर रहा, ये तो सिर्फ स्प्रिंग की एक्सटेंशन या कंप्रेशन पे डिपेंड कर रहा है. ऐसे ही है?
सर बिल्कुल देखिए, आप अगर ब्लू पाथ फॉलो करते हैं तब भी इसका S1 और S2 वही रहेगा, अगर आप पर्पल पाथ फॉलो करते हैं तब भी S1 और S2 वही रहेगा, क्योंकि पोजीशन 1 और 2 पे तो इसने उतना ही स्ट्रेच हुआ हुआ है ना जितना ब्लू पाथ के हवाले से हुआ हुआ है। या अगर आप ग्रीन पाथ फॉलो करते हैं तो अगेन एट पोजीशन 1 जो स्प्रिंग अपनी अनस्ट्रेच पोजीशन से डिस्प्लेस हुआ हुआ है उतना ही रहेगा। सो बेसिकली जो स्प्रिंग का वर्क डन है दैट इज ऑल्सो इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ, रादर इट ओनली डिपेंड्स के स्प्रिंग पोजिशन 1 और 2 पे अपनी अनस्ट्रेच पोजिशन से कितना डिस्प्लेस हुआ हुआ है। सो बोथ दिस वर्क एज वेल एज स्प्रिंग फोर्स आर एग्जाम्पल्स ऑफ कंजर्वेटिव फोर्सेज। सो कंजर्वेटिव फोर्स क्या होती है? अ कंजर्वेटिव फोर्स इज अ फोर्स हुज वर्क डन डज नॉट डिपेंड्स अपॉन द पाथ, रादर इट ओनली डिपेंड्स अपॉन द इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन। इज दिस डेफिनेशन ऑफ अ कंजर्वेटिव फोर्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर। सर हम ये कह सकते हैं कि जो स्प्रिंग फोर्स में x1 और x2 है ये वेक्टर्स है, इसलिए वो पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा। वेक्टर्स तो नहीं है ये, बेसिकली स्प्रिंग की स्ट्रेच को रिप्रेजेंट कर रहे हैं एट पोजीशन 1 एंड पोजीशन 2। अच्छा चलें एक सेकंड रुकें, मैं आपसे कहता हूं कि अब जरा फाइंड आउट करें वर्क डन ड्यू टू फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। ठीक है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की वजह से वर्क डन कितना होता है? म्यू एन सी इंटू एस। इसमें ये S क्या चीज होती है, क्या मुझे बता सकते हैं? सर डिस्टेंस, पाथ की लेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है ना ये S। जी सर। तो वंस यू आर फॉलोइंग दैट ब्लू पाथ S इज गोइंग टू बी डिफरेंट, वंस यू आर फॉलोइंग ग्रीन पाथ S इज गोइंग टू बी डिफरेंट, वंस यू आर फॉलोइंग पर्पल पाथ S इज गोइंग टू बी डिफरेंट। इट मींस दैट द वर्क डन ड्यू टू फोर्स ऑफ फ्रिक्शन डिपेंड्स अपॉन द पाथ लेंथ एज वेल। द लार्जर द पाथ लेंथ मोर वुड बी द वर्क डन ड्यू टू फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, इजंट इट? यस सर बिल्कुल। इसी तरह अगर मैं सपोज आपसे कहता कि आपके पास यहां आप कोई फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, अप्लाइड फोर्स कर रहे हैं F, अप्लाइड फोर्स का वर्क डन किसके बराबर होता है? F इंटू कॉस थीटा इंटू पाथ लेंथ, ऐसे ही है? यस सर। सो अगेन इट डिपेंड्स अपॉन S, यहां से यहां तक S कम है तो अप्लाइड फोर्स की वजह से वर्क कम आएगा, यहां से लेके यहां तक S ज्यादा है तो अप्लाइड फोर्स की वजह से वर्क ज्यादा आएगा। सो अप्लाइड फोर्स हो गई या फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हो गई, दे आर बेसिकली एग्जांपल्स ऑफ नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस, बिकॉज इनका जो वर्क है वो पाथ के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। इसके मुकाबले में जो वेट है और स्प्रिंग फोर्स है, इनका वर्क डन चूंकि पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता, सो दीज आर एग्जांपल्स ऑफ कंजर्वेटिव फोर्सेस। सो आई होप दैट नाउ द डेफिनेशन ऑफ अ कंजर्वेटिव एंड अ नॉन कंजर्वेटिव फोर्स इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। यस सर। तो हर एक को कंजर्वेटिव फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का आइडिया हो गया है। यस सर। ओके, सो नाउ मूविंग ऑन टू अवर मेन टॉपिक व्हिच इज कंजर्वेटिव फोर्स एंड पोटेंशियल एनर्जी। सो जिस तरह अभी बात हुई थी, वर्क डन बाय वेट ऑफ अ पार्टिकल इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पाथ, सो आपके पास ये जो वेट ऑफ अ पार्टिकल है चूंकि पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा, तो आपके पास ये एक एग्जाम्पल आ गई है कंजर्वेटिव फोर्स की। इसी तरह स्प्रिंग फोर्स का वर्क डन हमने देखा कि S1 और S2 पे डिपेंड करता है, पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता, सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ कंजर्वेटिव फोर्सेज। इसके मुकाबले में आपके पास जो फ्रिक्शन फोर्स हो गई या इवन अप्लाइड फोर्स हो गई, इनका वर्क डन चूंकि पाथ के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है, सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेज। ओके, नाउ मूविंग ऑन टू पोटेंशियल एनर्जी। Energy may be defined as the capacity of doing work. So when this energy comes from the motion of a particle, it is referred to as kinetic energy. Hum kinetic energy kehte rahe isse pehle ki it is half mv square, which is the energy due to the motion of this particle. Aur kinetic energy ko hum represent karte rahe is book mein using the alphabet T. When energy comes from the position of the particle, और जब हम position की बात करते हैं तो definitely that position is going to be measured from some datum or reference plane, then that energy is basically termed as the potential energy. In other words, the potential energy is the measure of the amount of work which a conservative force will do when it moves that particle from its current position to the datum. अब potential energy को इस book में हम जिस अल्फाबेट से रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो वीजी है, सो वी इज गोइंग टू बी यूज्ड फॉर रिप्रेजेंटिंग द पोटेंशियल एनर्जी इन अ सिमिलर फैशन जिस तरह हमने कैपिटल टी को यूज किया था फॉर रिप्रेजेंटिंग द काइनेटिक एनर्जी। सो पोटेंशियल एनर्जी इज अ मेजर ऑफ द अमाउंट ऑफ वर्क विच अ कंजर्वेटिव फोर्स विल डू व्हेन इट मूव्स
that particle from a given position to the datum. Now there are two different types of potential energies which we would be discussing. The first one is the gravitational potential energy, which is due to the weight of this particle. The second one is the elastic potential energy, which is going to be due to the elastic spring being connected with the particle. So, हमारे पास दो तरह की potential energies इस course में हम discuss करेंगे. One is the gravitational potential energy, Vg. The other one is the elastic potential energy, which is Ve. And the total potential energy is going to be the sum of both these potential energies. So, Vg plus Ve is going to be the total potential energy, which is being represented by the alphabet V. Clear है ये चीज़ कि हम Vg, V किसको कहते हैं? V is basically our total potential energy, which is going to be the sum of gravitational potential energy and the elastic potential energy. Okay, gravitational potential energy क्या होती है? थोड़ा सा gravitational potential energy की कहानी को अगर हम समझें, अगर हमारे पास time है अभी दो मिनट, probably this is going to be the last slide जो कि हम अभी कर रहे होंगे. ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, ये कहानी तो आप सुकून से जाके एक दफ़ा पढ़ ही लीजिएगा. एक दफ़ा मैं आपको आसान अल्फाज में समझा दूं कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हम कहते कब हैं. ओके, जिस तरह से पहले अभी बात हुई है कि पोटेंशियल एनर्जी इज बेसिकली द पोटेंशियल ऑफ डूइंग वर्क ड्यू टू द पोजिशन ऑफ एनी पार्टिकल. और ये पोटेंशियल एनर्जी हम हमेशा किसी ना किसी डेटम से, किसी ना किसी रेफरेंस से जो है वो मैयर करते हैं. सो लेट अस कंसीडर अ पार्टिकल व्हिच इज बीइंग लोकेटेड एट सम पोजीशन अबव द डेटम एज शोन टू यू हियर, दैट दिस पार्टिकल इज लोकेटेड एट अ पोजीशन डेल्टा वाई अबव दिस सिलेक्टेड डेटम जो भी आपने सेलेक्ट किया है. सो वंस यू रिमूव और वंस यू से दैट व्हाट इज द पोटेंशियल ऑफ वर्क डन ड्यू टू वेट, आप इस पार्टिकल को जब इस पॉइंट से डेटम की तरफ लेकर आते हैं तो इट हैज द पोटेंशियल ऑफ डूइंग पॉजिटिव वर्क. पॉजिटिव वर्क मींस कि आप इससे वर्क आउटपुट जो है वो ले सकते हैं. द अमाउंट ऑफ वर्क आउटपुट विच यू कैन टेक फ्रॉम दिस पार्टिकल इज गोइंग टू बी डब्ल्यू टाइम्स डेल्टा वाई, जिससे पहले हम कहते रहे. इसके मुकाबले में अगर आपके पास एक पार्टिकल है विच इज बींग लोकेटेड एट सम पॉइंट बिलो डेटम, तो उसके ऊपर यू हैव टू परफॉर्म सम वर्क on that particle in order to move it back to the datum. In other words, you need to perform some work input on that particle in order to move this particle from its current location to the datum. So aapke paas jo potential hai work done ka, wo usi hisab se agar particle datum se below lie karta hai magnitude to uska w delta y hoga, but it has a negative gravitational potential. Iske muqable mein agar ek particle above the datum lie karta hai to it has a positive gravitational potential, yani wo work output kar sakta hai agar datum se above lie hai, wo work input aapko karna padega agar wo datum se below lie hota hai. अगर एक पार्टिकल डेटम पे लाई करता है तो इट्स ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, यानी पोटेंशियल ऑफ डूइंग वर्क ड्यू टू ग्रेविटी इज गोइंग टू बी इक्वल टू जीरो. सो समराइजिंग, हम जब ग्रेविटेशनल पोटेंशियल की बात करते हैं तो दैट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल कैन आइदर बी अ पॉजिटिव क्वांटिटी डब्ल्यू डेल्टा वाई अगर वो पार्टिकल डेटम से अबव लाई करता है, इट कैन आइदर बी जीरो इफ दैट पार्टिकल लाइज एट द सिलेक्टेड डेटम, और इट कैन बी नेगेटिव माइनस डब्ल्यू डेल्टा वाई इफ दिस पार्टिकल लाइज बिलो द डेटम. सो आपके पास ग्रेविटेशनल पोटेंशियल पॉजिटिव भी आ सकता है, जीरो भी आ सकता है और नेगेटिव भी आ सकता है, डिपेंडिंग कि वो पार्टिकल कहाँ लाई किया हुआ है. अगर वो डेटम से अबव लाई करता है तो इट हैज अ पोटेंशियल ऑफ डूइंग पॉजिटिव वर्क, अगर वो डेटम से बिलो लाई करता है तो इट मीन्स दैट यू नीड टू परफॉर्म वर्क इनपुट ऑन दैट पार्टिकल इन ऑर्डर टू मूव इट बैक टू द डेटम, और अगर वो डेटम पे लाई करता है तो इट हैज जीरो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल. सो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी वीजी हर एक को क्लियर है? यस सर. ओके, सो सिंस चूंकि अभी 12:14 हो चुके हैं, वी आर गोइंग टू स्टॉप एट दिस पॉइंट. हम इंशाल्लाह इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी की कल बात करेंगे और फिर हम वर्क डन को पोटेंशियल एनर्जी से थोड़ा सा रिलेट करेंगे कल की क्लास में, एंड देन वी विल डिराइव द कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल, जो कि वर्क और एनर्जी प्रिंसिपल से ही डिराइव किया गया है, उसकी हम कल बात करेंगे. सो फॉर द टाइम बीइंग वी आर गोइंग टू स्टॉप ऑन दिस स्लाइड. इंशाल्लाह टुमारोज लेक्चर वी आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम दिस नेक्स्ट स्लाइड विच इज द इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी. फिलहाल ग्रेविटेशनल के हवाले से या प्रिंसिपल ऑफ वर्क एंड एनर्जी के हवाले से अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो यू कैन ऑलवेज आस्क एट दिस पॉइंट.